see, controversy definitely was not the intention or the idea. If you look at even my filmography over the years, I've never really been a part of any kind of controversy. I've tried to stay away from it, in fact. So the idea was that today, promotion ke liye aapko kuch na kuch alag hatke, out of the box, sochna padta hai. And especially for a film like Vaataj, where, you know, your budgets as it is are limited, your resources are limited. So aapko un limited resources mein you want to make maximum impact. So we thought of one teaser kind of poster which will attract attention and which will generate that kind of curiosity that is needed for a film like this. Obviously, we never thought that, you know, it will be blown out of proportion like that, wherein people will start getting very sensitive about the whole thing. But, you know, if we've hurt anybody's sentiments, then we are apologetic for that, and we, you know, are very, very sorry for that. But yes, controversy was never the intention. And in fact, post that, we tried to just steer clear and stay away from anything which might create any controversy. Were you a little bit disappointed by the delay of the film? नहीं, ताजमहल बनने में भी काफी टाइम लग गया था ना. तो मेरे को मेरे लगता है कि अच्छी चीज बनने में कभी कभी उतना टाइम देना जरूरी है. एंड ईच फिल्म कम्स विद इट्स ओन डेस्टिनी. And I am a firm believer in that. So I guess it's okay. Certain things are bound to happen at a particular time, and this is the time for Vaataj. Now that you have turned director, did you give any inputs to the director? No, sir. I do not interfere with my director or my producer's work. I try and stick to my work, which is acting, when I'm working as an actor. And I guess if I'm able to do that properly, I'll consider that as a huge in fact, Ajit ji would be the person to answer this question if I really interfered. Ajit ji, batao zara, kabhi interfere kiya maine? Kabhi. Very good. Jitna sikhaya utna hi bolna hai na. Chal raha hai sir, chal raha hai. Dekha, mic bhi dar gaya. Hello. Nahi, interfere nahi kiya na. Nahi, nahi, kabhi nahi. Agar interfere kiya hota, to 32 din mein picture complete nahi hoti. क्या बात अजीत जी, क्या आपने एक ब्लैक कॉमेडी की तरह बनाई है या सटायरिकल कुछ बनाया? सर, ये ब्लैक कॉमेडी है और इसके माध्यम से हमने समाज को कुछ देने की कोशिश की है और समाज को समझेगी, देखेगी. तो पवन जी, ऐसी फिल्में अधिकतर, जी जी, इधर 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 ही है पवन जी, ऐसी फिल्में जितनी बनती हैं, आपने इसके पहले भी बहुत सारी फिल्में देखी होंगी, तो आपने सोचा था कि आपकी जिंदगी में ऐसी फिल्म आ जाएगी? क्योंकि कहानी में हर चीज एक ट्रिगर पॉइंट होता है, बीज बिंदु होता है हमेशा. कौन सी चीज ऐसी लगी कि यार ये कमाल की, ये हिट है, फिल्म है, मुझे फिल्म बनानी चाहिए? एक तो ये पिक्चर जो है किसी भी मूवी से इंस्पायर्ड नहीं है. बहुत बड़ी बात. और मैंने इतनी मूवीज देखी आज तक, इससे मिलती जुलती हुई कोई कंटेंट या वाली कोई मूवी नहीं है. बिल्कुल नया सब्जेक्ट था, मेरा एकदम इंटरेस्ट नहीं था इस मूवी को बनाने में. पहले जब मैंने स्टोरी सुनी, कुछ मेरे पॉइंट्स थे उसको क्लियर किया, फिर क्या पॉइंट्स थे, मुझे लगा कि शायद ये पिक्चर बनाने में कुछ लीगल हैजल्स आएंगी या कुछ होगा या नहीं होगा. फिर मैंने कुछ एडवोकेट से इसके बारे में पूछा, तो लगा कि नहीं, ये सब चीज़ हो सकती है. तो देन वी स्टार्टेड दिस मूवी. और ये मैं गारंटी से कहता हूँ कि जो भी ये मूवी देखेगा, ये इसका जो कंटेंट है वो बिल्कुल डिफरेंट है और बिल्कुल अलग है. ये कोई मतलब एज्यूम नहीं कर सकता कि ये किस तरीके से टर्न आउट होगी लास्ट में जाकर के. बहुत बढ़िया. कैसे है बाबा, तीन चीज है उसमें. एक तो सबसे पहले बैंजू रितेश देशमुख और रवि जाधव की पिक्चर है, अच्छी पिक्चर है. वो रितेश देशमुख हिंदी इंडस्ट्री में मेरा सीनियर है. हाँ, वो मेरे से पहला आया है, एकदम बाजे गाजे के साथ हिंदी इंडस्ट्री में आया था और आया है. तो उसके साथ अगर कंपैरिजन होता है तो मैं अपनी खुशकिस्मती मानता है. दूसरा बात यह है कि कंपटीशन राइवल में होता है, दोस्ती में नहीं होता है. वो मेरा दोस्त है, उसके साथ मेरी दोस्ती है, कॉम्पिटिशन नहीं है. और तीसरा बात यह है कि मेरे को लगता है ये महाराष्ट्र के लिए एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि चार महाराष्ट्रीयन बच्चों को आशीर्वाद देने का. वाह, रवि जाधव, रितेश देशमुख, श्रेयस तलपति और मंजरी फडणीस. तो ये बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी, अगर हमको सुपरस्टार बनाने का है तो ये अपॉर्चुनिटी है महाराष्ट्र के हाथ में, हमको नीचे से ऊपर लेके जाने का. मतलब डायरेक्ट ऊपर नहीं.
Manjari madam, did being a Maharashtrian girl help you in portraying this character in any way? Yes, absolutely. I understand Marathi very well. Unfortunately, my Marathi is not very good because my dad was in the army and I've lived in North all my life. But I know Marathi and I phonetically hear a lot of Marathi and I know the dialects and everything. So it helped me with my dialogues and everything and the body language. So yeah, of course it did. How was it like working with Shreyas? I used to call him Guruji on the set. I used to snatch away a lot of his punchlines and all. And he very lovingly gave them to me also. He was damn sweet. Who would not, you know? She would just turn and then I would say, okay, two more lines. मार्केटिंग तो चलो कॉस्ट तो अलग चीज़ है लेकिन जैसे आपने बड़ी फिल्म बोला अनुराग ने भी छोटी फिल्म बोला तो मुझे लगता है कि पब्लिक बनाती है इसको बड़ी या छोटी फिल्म हम लोग नहीं बनाते क्रिएटिव लोग अपना काम करते हैं तो ये फिल्म देखने के बाद ऐसा नहीं लगा जैसे अगर आप देखें तो कहानी भी बहुत छोटी फिल्म थी ऑलमोस्ट सेम कॉस्ट थी वो तो इसमें वो फ़र्क नहीं था पब्लिक ने उसको बड़ी बनाई तो कॉन्टेंट बड़ा होता है और ये भी बहुत बड़ी फिल्म बनेगी क्योंकि इसका कंटेंट उतना ही पावरफुल है मार्केटिंग हम लोग इसकी दो वीक कर रहे हैं क्योंकि ये फिल्म कोई रीज़न से डिले होती रही जैसे श्रेयास ने बताया कि ताजमहल भी बनते हुए लेट हो गया तो ये फिल्म के साथ भी बहुत सारे हादसे हुए और फाइनली आ रही है तो ये देखेंगे तो अभी बार बार देखो मैं PVR प्रोमो चला रहा है अदरवाइज उन लोग भी शोकेसिंग में बहुत ये होते हैं पहली बार उन्होंने एग्री किया कि ये हर प्रॉपर्टी पर प्रोमो चला रहे हैं तो इसकी मार्केटिंग बहुत अच्छी हो रही है और मतलब 23 सितंबर से अगला वीक जो होगा वो सिर्फ वाद आज दिखाई देगा हर टेलीविजन पे क्या शिवाय को लेके शिवाय की बात आज नहीं करते मेरा नाम असल में मैं फर्स्ट टाइम जब ताजमहल देखने गया तो वहाँ लोगों की भीड़ देखी और मैं वहाँ के एक सिक्योरिटी वाले से पूछा कि कमाई कितनी होती है तो उसने पूरे साल की कमाई एक अंदाजन बताया मुझे तो मैंने सोचा कि पैसे जाते कहाँ तो उसने बोला सेंट्रल गवर्नमेंट तक जाते हैं तो मैंने सोचा अगर ताजमहल कुछ हो गया तो उसने मेरी शक्ल देखा बोले ऐसा क्यों कर रहे हैं मैं चला गया वहाँ से लेकिन मैं खड़े को सोचता रहा अगर ताजमहल यहाँ से हट जाए तो कितना नुकसान हो जाए और सचमुच अगर किसी ने इसके ऊपर केस कर दिया कुछ कर दिया तो क्या होगा वहाँ से इंस्पायर हुआ मैं मेरे साथ एक डायरेक्टर था उससे मैंने कहा बोले क्या बेवकूफ़ी का थॉट है ऐसा कुछ चलता नहीं लेकिन मैं उस पर वर्कआउट करता रहा दो तीन महीना जब लाइनअप तैयार हो गई मैं दो तीन लोगों को सुनाया लेकिन किसी को समझ में नहीं आया अजीत जी उड़ता उड़ता थॉट उन्होंने सुना संगीत सबसे पहले तो मैं संगीतकार को ही बुलाना चाहूँगा जो यहाँ पे उपस्थित है विपिन पटवा जी अगर गौरव जी हैं गौरव डगावकर जयदेव कुमार जी इस फिल्म में तीन म्यूजिक डायरेक्टर्स हैं जयदेव कुमार जी ने इसमें गाना दिया है टाइटल सॉन्ग जयदेव कुमार और कुमार ने विपिन पटवा जी ने इसमें दो गाने दिए हैं एक भजन है दूसरा सूफी है और गौरव डगावकर जी ने इसमें लावणी दिया है क्योंकि महाराष्ट्र के बेस पे ये पिक्चर है तो लावणी होना बहुत ही आवश्यक है बाकी विपिन पटवा जी बताएंगे आपको सवाल कोई हो तो पूछें आप तो हम उसका जवाब दें थैंक यू कितने गाने हैं इसमें दोस्त इसमें कितने गाने हैं ओवरऑल आई थिंक चार गाने हैं चार गाने दो हमने किए हैं अच्छा अच्छा तो ये किन-किन पे चारों गाने किन-किन पे बेस्ड हैं एक तो जैसे बताया लावणी है हमारे जो दो गाने हैं ऑब्वियसली दो कैरेक्टर हैं मेन तो दिन के ऊपर भेज करें हेलो तो उनके ऊपर पिक्चराइज किए गए गाने हैं और थोड़े एक बहुत दिनों बाद ऐसी कोई फिल्म मुझे मिली बहुत ज़्यादा फिल्में नहीं कर रहा हूँ मैं लेकिन एक ऐसी फिल्म मिली जिसमें भजन बनाने का मौका मिला तो मैं खुश था कि चलो एक अच्छी ऐसी फिल्म है ऐसी स्क्रिप्ट है जिसमें भजन बनाने को मिल रहा है अदरवाइज आजकल तो वो माहौल नहीं है कि आपको भजन या कुछ ऐसी चीज़ें बनाने का मौका मिले तो आई एम वेरी थैंकफुल टू अजीत जी एक्चुअली हमारी जो हीरोइन है ना बड़ी स्मार्ट है
उसने लाइनें भी छीन ली मुझसे और गाने भी छीन लिए उसने. तो छोरी छिछोरी है मेल के वॉइस में, लेकिन डांस ये कर रही है उसके ऊपर, फीमेल के वॉइस में है आपका छोरी छिछोरी, सो यही नाच रही है, सब यही कर रही है, भजन में भी यही है, सूफी में भी यही है. फिर हमने इसको टाइटल ट्रैक से थोड़ा दूर ही रखा. लगतू घर नहीं सर, लेकिन उसके पीछे तो आप ही है ना. अभी ना तुमको कौन सा गाना सबसे पसंद है इसमें जितने गाने हैं? टाइटल सॉन्ग मुझे पसंद है, काफी कैची है, तो ट्रेलर में भी जब प्ले हो रहा था तो बहुत इंटरेस्टिंग लगता है. आप गा लेते हैं? थोड़ा सा गुनगुना तो दे यार. अरे इसका बड़ा डिफिकल्ट लिरिक्स है. विपिन पटवा जी आप गा दीजिए भजन. काना मेरे काना, दुख की खड़ी है, कासे कहूँ मैं, मुश्किल बड़ी है, तू ही तू तारनहार, तू ही तू पालनहार. क्या बात, बहुत बढ़िया, थैंक यू गाइस. एक लास्ट क्वेश्चन. I guess we'll talk more about that when we have a press conference for Poster Boys. Today I think we'll just stick to, I'm very very happy and glad that you know that is happening and I'm going to be directing that. It's a huge opportunity for me and huge pressure considering there's going to be 2.5 kilo ka haat. But I'm very happy and I'm really looking forward to that. Sidhu, last question. ऐसा पकड़ाना ऐसा आप नहीं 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 मैंने यार आई हैवंट रियली डन दैट. द ओनली फार्मिंग आई हैव डन इज आई हैव प्लांटेड सम मैंगो सैपलिंग्स ओवर एट माय प्लेस. और मैंने मतलब चैलेंज किया था मेरे वाइफ के साथ, वाइफ एक्चुअल वाइफ, कि ये ऐसे उसकी गुठली लगाने से आम का पेड़ आ जाएगा. और मैंने काफ़ी सारे 10-12 लगाए और 10-12 आ गए, सो आई एम वेरी हैप्पी. तो अब मैं उनको थोड़ा देख रहा हूँ कि अगले साल तक वो और थोड़े बड़े हो जाओ, 4-5 साल में हमें मैंगो भी मिले. ओ या दैट तो आई वाज वेरी वेरी एक्साइटेड. अजीत जी ने इनफैक्ट दैट डे सेम मॉर्निंग ही सेड सर चलिए आपकी एंट्री और हमें ले गए. अच्छा वहाँ से आपकी एंट्री, तो बोला अच्छा अच्छा कैसी एंट्री? हाँ चलिए सर आप बैठ जाइए ट्रैक्टर पे. तो मैं पीछे जाके बैठ गया. बोला अरे नहीं नहीं सर आपको ट्रैक्टर चलाना है. बोला ये कब हो गया? सो देन ही सेड आप चला लेते हो ना. सो मैंने कहा सर आप तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे बाइक चला लेते हो, गाड़ी चला लेते हो. तो मैंने कहा नहीं चला तो नहीं. बट देन आई प्रैक्टिस फॉर अ लिटिल वाइल, आधा एक घंटा, एंड देन आई ड्रोव इट. सो देन वी अगेन यू नो आगरा में वी ट्राइड इट अगेन वहाँ पे. बट इट वॉज वेरी एक्साइटिंग क्योंकि इतनी बड़ी वो गाड़ी और उसका अंदाज़ा और उसका जजमेंट और उसका स्पीड सारा मैच करना थोड़ा टेंशन वाला मामला था, बट मजा आया. नहीं जब से ये स्क्रिप्ट आपने समझ में आई थी और सुनी थी तब से ये टाइटल था, क्योंकि ये वाहताज जो है ना, एक तो हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ी चीज ताजमहल है और सबसे खूबसूरत है और इतनी शक्तिशाली चीज है, इतना पैसा कमाती है वो ताजमहल. अगर हम इसको बोल सकते हैं कि हिंदुस्तान के लिए ताजमहल हमारे लिए हेरिटेज है, तो तुकाराम जो है किसान वो भी हमारे लिए हेरिटेज ही है. इस देश में लोग बोलते हैं कि भारत किसानों का देश है, बट किसानों की क्या दुर्दशा हो रही है ये हम सबको मालूम है. तो उसके टक्कर के लिए, किसान के टक्कर के लिए ताजमहल से बड़ा कोई चीज हो नहीं सकता था. नहीं ये दोनों में लगेगी और मल्टीप्लेक्स फर्स्ट लगेगी क्योंकि मल्टीप्लेक्स की ही फिल्म आई है, सिंगल स्क्रीन की नहीं बोल सकते हैं, लेकिन ये ज्यादातर मल्टीप्लेक्स में लगेगी. थैंक यू गाइस. ये हम लोग लास्ट वीक में डिसाइड करेंगे, बट अच्छी शोकेसिंग करेंगे क्योंकि इसको पीवीआर ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया है, उससे ऊपर भी बोल सकते हैं कि अमित जी ने इसको फिल्म को सपोर्ट किया है.
शुरू के वॉइस ओवर बहुत कमाल है। श्रेयस